हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी शाम का समय है और हमारे घर तरफ बहुत सारी बारिश की बौछार पड़ रही है। और इससे पहले तूफान आए थे जो कि मुझे आकर्षित कर रही थी अपने टेरेस पे आकर पौधों को देखने की, कि क्योंकि मुझे शक थी कि मेरे टमाटर के पौधे या फिर कुछ ऐसी बेल वाली सब्जियां हैं जो कि तूफान से गिर गए होंगे। और सच में देखें दोस्तों, मेरे ये कद्दू के पौधे और टमाटर के पौधों में डैमेज हो चुकी है, ये गिर चुके हैं, इन्हें सपोर्ट की ज़रूरत है। और कुछ हर एक पौधों में कुछ ना कुछ डैमेज हो चुकी है अब तक। तो इसको मैं कल सुबह बारिश ख़त्म हो जाएगी उसके बाद में इन लोगों को केयर करूँगी, इन पौधों को। और ये देखिए टमाटर का पौधा ये भी गिर चुका है, इन्हें सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है।